मीट मसाला गरम मसाला जा रहा है। आज 12 बजे रात तक ला 2 बजे मटन में रंगत आया, देखिए, है ना, खुशबू और रंगत अब आया। MDH मसाला का कोई जवाब नहीं। ये देखिए दोस्तों, मटन बन रहा है। देखिए इसमें गया तेजपत्ता, देख सकते हैं। मटन बनाने का रेसिपी है। ये प्याज है, उसके बाद जाएगा, देखिए खरा लहसुन जा रहा है इसमें। इतना सारा लहसुन जा रहा है। हटो तुम, आँख में पड़ेगा, साइड हो तो तुम पहले हटो। बहुत ज़्यादा तुमको ऐसा काम करने में मज़ा आता है। लहसुन गया, खरा लहसुन गया। देखिए मटन भर है, आया है, प्याज है, हरी मिर्ची, अदरक लहसुन, और ये इसको देखिए, अदरक लहसुन और हरी मिर्ची पिसा हुआ गया इसके अंदर। इधर से बना वीडियो हम बनाएंगे। तेल तनका डालिए, तेल उनको हम डालेंगे, छोड़ो। सरसों का तेल थोड़ा और जाएगा। और ये खाने के लिए बैठा, इसको दिखाइए था। एक सुंदर हमारे घर में है, इसे कितना भी आप भगा दीजिएगा ना, तो ये खाने के लिए अबरा रहेगा। ये देखिए हम बना रहे हैं, अभी खाने के लिए बैठा हुआ है। प्याज डाल नहीं, ये इसमें प्याज गया ढेर, इसमें प्याज गया ढेर सारा। चलो तुम्हारा काम नहीं है। प्याज और पत्ती, इतना हो गया बस। खा ले। चलो निखिल, चलो। इसमें पानी पसाते ना, पानी पूरा भरा था। चालू है, बंद करो तुम वीडियो। देखिए बैठा हुआ है खाने के लिए। देखिए ये भी थोड़ा बहुत बनाने का हाल जानता है। आप लोगों के घर पे ज़रूरत रहेगा तो आप इसको बुलवा सकते हैं। शर्ते आपको इसको खिलाना पड़ेगा, बहुत ही खसी के मीट। हाँ, काम करता बहुत है, इन बदमाशियों बहुत करता है। दिखाओ निखिल हमको, जैसे हम बनाते हैं ना वैसे बना, पूरा दिखना चाहिए सब चीज़। इसके वजह नहीं खाली प्याज निकल गया। डाले इसके अंदर मटन जा रहा है। देखिए दिखाइए कैमरामैन जी, मटन दिखाइए। देखिए खस्सी का मीट आया है, और ये अचानक से ऐसे आने का प्लानिंग नहीं था, देख सकते हैं। सब कुछ काली मिर्च डालिए बाद में, रुक के बनाइएगा, दिखा के अलग अलग, एक ही चीज़ नहीं दिखाना। देखिए मटन कैसा अंदर पूरा दिखाइए, तो दिखाइए। देखिए छोड़िए आप छोड़िए सुमित जी। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, बन रहा है। और गैस चूल्हा पर ये मीट मछली बनाने वाला गैस चूल्हा अलग से आया हुआ है, देख सकते हैं। और खाना वाला चूल्हा अलग है उधर, और इस पर सिर्फ मटन बनता है। दिखाइए इस कारीगर। देखिए आप लोग को अगर काम रहेगा ना, तो ये देखिए काम रहेगा तो इस कारीगर को ले जा सकते हैं। बस इसको इस पेट पर इसको खाली रहेगा, तो खाली खाना खिला दीजिए आपका, और बिस्कुट खाएगा किन के आपसे।
दूध में मिलता बंद कर दीजिए। ये देखिए इसमें धनिया पाउडर गया, इधर से घुमा के दिखाइए, इधर दिखाइए, सही से पकड़िए, पूरा आना चाहिए सही से। धनिया पाउडर गया देखिए, तो लाल मिर्ची पाउडर गया ढेर सारा, ज़्यादा तीखा नहीं हो जाएगा। तो लाल मिर्ची पाउडर गया, उसके बाद जाएगा इसमें हल्दी, इस खड़ा के दिखाइए ना थोड़ा सा। हल्दी पाउडर गया देखिए, अच्छा हो गया। बंद करो। हाँ छोड़ हटा, हम बनबै छी गरम है। हाँ गरम बनावे दे, छोड़ हटा। हाँ ढीला कर। ये आपका कैसे गरम मसाला राजेश सब देखते हैं तो कहते हैं इन्ना न बनावे के होइ छै, इन्ना के। देखिए देखिए कितना बेहतरीन कलर है, आप दिखा सकते हैं। थोड़ा भाप जैसा दिख रहा है लेकिन बाकी कलर देखिए कितना बेहतरीन है। ये और 4 सीटी लगे। निखिल पकड़ो ना मोबाइल, निखिल के दीजिए ना मोबाइल। जी 330 पानी है, पानी डालिए उठ जाएगा। पूरा फुलने का गैस पूरा फुल हो गया। सीटी लगा दिया जाए, लगा दिया जाए। तो देखिए सब कुछ हो गया। अब कुकर में सीटी लगेगा कि मटन आधा से ज़्यादा मेरा पक चुका है। चलिए बंद कीजिए। खिलेंगे दोस्तों हमारा मटन बन चुका है और देखिए एकदम गर्मा गर्म है। इधर देखिए, इधर सलाद कटिंग हुआ है, इधर चावल है और निखिल रोटी लिया हुआ है। निखिल को बहुत तेज भूख भी लगा हुआ है और ग्रेवी भी ठीक ठाक है, थोड़ा पतला, लेकिन थोड़ा ठंडा होने के बाद वो गाढ़ा हो जाएगा, है ना। ठीक है चावल ठीक है ठीक है। इसको भूख भी बहुत है। बैठिए सुमित इधर, और हम लोग भी अब खाने जा रहे हैं। देखिए कितना टेस्टी बना है, देख सकते हैं। और ये सलाद कटा हुआ, निखिल को सलाद बहुत पसंद है। देखिए सुमित है, ये भी खाता है। ये मटन है और लहसुन भी डाला हुआ है इसमें, टमाटर का सलाद है। इसको भूख लगा हुआ है, खा रहा है। मटन बनाने का रेसिपी पूरा आपको हम दिखाएंगे। ये कुकर में बना है। ये देखिए दोस्तों, चिली पनीर रेडी हो चुका है और ये देखिए छुछुंदर मेरा खाने के लिए रेडी है। मुड़ी पकड़ छुछुंदर, ए केरा। देखिए ये केरा है, इसी का पसंद से, किसके पसंद से बना है? इसको पसंद, इसको चिली पनीर अच्छा लगता है। देखिए ये सर्व किया हुआ है और इसी थाली में इसी में है। और ये रोटी है और ये किधर है बड़ा केरा, तुमको अच्छा लगता है केरा? ये भी खाएगा, ठीक है। इसका का मन रहता है यही खाने का खाली, और पढ़ाई करने में मन नहीं लगता है। पढ़ाई करने का मन करता है एकदम मन से, कि भरा टारने के लिए, भरा टारने के। ये देखिए खा रहा है, चिली पनीर है। देखिए एकदम रेस्टोरेंट जैसा है, कितना सुंदर कलर है, आप देख सकते हैं।
अगर हमसे कोई कमी रहेगा तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। कोई अगर मिस्टेक होगा तो उससे हम आगे जाके सुधार भी करेंगे वीडियो में, और आप लोग कमेंट कीजिएगा। इधर देखिए कि ये खड़ा है, इसको भी पसंद है, लेकिन इसको यही से पसंद है। देखिए क्या चीज़ पे बैठा, देखिए